हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं फिर से एक बार ईवी न्यूज नंबर 5 के अंदर। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर काफी सारे मजेदार ईवी न्यूज के बारे में जानेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना, और कुछ कहना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कह देना। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो पहली खबर निकल के आती है ओला की तरफ से। फ्रेंड्स, यहाँ पे ओला अगर आप बुक करे हैं और S1 आपको मिली है तो आपके लिए बैड न्यूज है, और साथ ही साथ आपको S1 नहीं मिली है तो आपके लिए खुशखबरी है। क्योंकि फ्रेंड्स, यहाँ पे ओला ने जो S1 जिसी को भी मिला है वहाँ पे फीडबैक बहुत ही खराब मिल रहा है, तो उसको नजर रखते हुए इन्होंने S1 जो भी बुक किए हैं उनको S1 Pro डिलीवरी होगी फ्रेंड्स। लेकिन इसके अंदर जो हार्डवेयर होंगे वो S1 Pro के होंगे, लेकिन यहाँ पे लॉक करके देंगे S1 जो भी बुक करे हैं। तो अगर आप एक्स्ट्रा फीचर इसके अंदर S1 Pro के एनेबल करवाना चाहते हैं तो आपको एक्स्ट्रा 30,000 देना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो क्या आप इस फीचर को, इस खबर से क्या खुश है, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। और साथ ही साथ ओला स्कूटर जो डिलीवरी में लेट हो रही है उसको एक्सप्लेन करते हुए भाविश अग्रवाल ओला के फाउंडर है, उन्होंने एक ट्वीट करके बताया यहाँ पे आरटीओ प्रोसेस में रजिस्ट्रेशन जो व्हीकल होते हैं वहां पे प्रोसेस में कुछ दिक्कत आ रही है, तो वहां उस लिए लेट हो रहा है। इन्होंने ऐसे बताया ट्वीट करके। तो फ्रेंड्स, आपको भी ओला स्कूटर मिली है या नहीं मिली है, नीचे कमेंट करके जरूर बताना फ्रेंड्स। अगली खबर निकल के आती है Hyundai की तरफ से। द कोरियन इकोनॉमिक्स डेली रिपोर्ट के अनुसार Hyundai ने कंबर्शन इंजन बनाना बंद करने वाला है फ्रेंड्स, और साथ ही साथ इन्होंने इनकी जो लॉन्च होने वाली है कार्स सभी को इलेक्ट्रिक के अंदर लॉन्च करने वाले हैं। जितने अभी तक थे वही कंबर्शन इंजन रहेंगे, और साथ ही साथ इनकी जो R&D है वो कंबर्शन इंजन से कंप्लीटली बंद होकर इलेक्ट्रिक व्हीकल के जो R&D के अंदर शिफ्ट होने वाली है फ्रेंड्स। अब देखना यह होगा कि नेक्स्ट कौन सी कंपनी कंबर्शन इंजन को बनाना बंद करेगी। अगली खबर निकल के आती है ओमेगा सेकी मोबिलिटी की तरफ से। फ्रेंड्स, आपको पता होगा ओमेगा ने रिसेंटली इनका 3 व्हीलर इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शा लॉन्च किए हैं। इसके अंदर काफी यूनिक फीचर्स हैं फ्रेंड। आप अगर वो वीडियो नहीं देखे तो यहाँ पे आई बटन में दे दूंगा, वहां पे जाके देख लेना फुल वीडियो। काफी अच्छे यूनिक फीचर्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं फ्रेंड्स। इस कंपनी ने फिलहाल इंदिरा गांधी दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी पर वुमेन के साथ मिलकर एक R&D शुरू करने वाले हैं फ्रेंड्स। इस कॉलेज स्टूडेंट्स के साथ मिलकर ओमेगा ने अपने जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है उसके ऊपर काम करने वाला है फ्रेंड्स। वैसे बता दूं फ्रेंड्स, इन्होंने डिजाइन, सिमुलेशन, टेस्टिंग, प्रोडक्शन, प्रोडक्ट डेवलपमेंट, प्रोटोटाइप्स एंड प्रोडक्शन, और इसके अलावा टेलीमेटिक और बैटरी के जो कंपोनेंट्स होते हैं उसके ऊपर R&D शुरू करने वाले हैं फ्रेंड्स इस कॉलेज स्टूडेंट के साथ मिलकर। तो देखना ये होगा अगली जो व्हीकल इन्होंने लॉन्च करेंगे तो कितना फर्क होगा जो फिलहाल जो ऑटो रिक्शा लॉन्च किए हैं। और 4 व्हीलर में भी इन्होंने कमर्शियल व्हीकल के अंदर एक लॉन्च किए हैं, तो काफी अच्छे फीचर्स इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाए इस ऑटो के जरिए। तो ये देखना होगा कि फ्रेंड्स इस कॉलेज स्टूडेंट के साथ मिलके कितना अच्छे प्रोडक्ट्स इन्होंने मार्केट के अंदर लॉन्च करने वाले हैं फ्रेंड्स। अगली खबर निकल के आती है अर्थ एनर्जी से। फ्रेंड्स, अर्थ एनर्जी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाने वाली कंपनी है फ्रेंड्स। इन्होंने 100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट इस कंपनी के अंदर करने के लिए सोच रहे हैं फ्रेंड्स। अर्थ एनर्जी एक ऐसा स्टार्टअप है फ्रेंड्स, 2017 में शुरू हुआ था, और उनके 2 स्कूटर अवेलेबल है फ्रेंड्स मार्केट के अंदर। एक ग्लाइड SX, इसकी जो टॉप स्पीड है 25 किलोमीटर पर आवर मिलती है, और दूसरा ग्लाइड SX प्लस, इसकी जो टॉप स्पीड है 90 किलोमीटर पर आवर मिलती है फ्रेंड्स। ये दोनों स्कूटर के लिए आपको लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती है फ्रेंड्स। आपके पास अगर लाइसेंस नहीं है, अगर आप इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना चाह रहे हैं तो इनके इलेक्ट्रिक स्कूटर ले सकते हैं। काफी अच्छा रेंज है, काफी अच्छा स्पीड है देखने को मिलता है फ्रेंड्स। वैसे बता दूं फ्रेंड्स, इन्होंने 2017 से अभी तक 2.5 मिलियन का इन्वेस्टमेंट इस कंपनी के अंदर करे हैं फ्रेंड्स। इस न्यूज से पता चलता है कि और 100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट इस कंपनी के अंदर करने वाले हैं फ्रेंड्स। और देखना यह होगा कि अर्थ एनर्जी कंपनी इस साल कितने व्हीकल लॉन्च करेगी और क्या क्या स्पेसिफिकेशन होंगे, हमको देखना जरूर बनता है। और लॉन्च होने देखते हैं जितने ज्यादा व्हीकल्स लॉन्च होंगे, जितने ज्यादा स्कूटर लॉन्च होंगे इलेक्ट्रिक्स में, उतना प्राइस ड्रॉप होते जाएगा। तो ये हमारे लिए खुशखबरी है। तो फ्रेंड्स, यहीं पे खत्म कर देते हैं ईवी न्यूज को, और मिलते हैं अगली वीडियो में। अंटिल देन बाय बाय एंड सी यू सून। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, कर लो अभी।